अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज जो है मैं पीछे के माहौल से थोड़ा सा आपको ऐसा लग रहा होगा किसी फार्म हाउस आया हुआ हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। माशाल्लाह यहाँ पे एक कैटल फार्म है, पटेल कैटल फार्म पे मैं मौजूद हूँ और जानवर भी दिखाऊँगा, फार्म भी दिखाऊँगा। बड़ा ही खूबसूरत सा माशाल्लाह इन्होंने डेकोरेट करा हुआ है और एक पार्क टाइप जो है जगह बनाई जहाँ मैं घूम रहा हूँ। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँ, जानवरों को भी यहीं पे ला के दिखाएंगे ताकि जानवर सही से दिखें। फर्स्ट वीडियो है पटेल कैटल फार्म, फर्स्ट ईयर है इनका। हमारे साथ फ़हीम भाई होंगे, इंशाल्लाह उनसे मुलाकात करवाऊँगा। कितने जानवर तैयार किए हैं, क्या कैटेगरी है, सब आपको दिखाऊँगा इस वीडियो में। जो है मैं आपको तमाम कलेक्शन दिखा दूँगा खड़े हुए और उसमें से मैं सेलेक्ट कर लूँगा कि कौन कौन से मैं आज जो है ना दिखाना चाह रहा हूँ, और वो वीडियो में ही दिख जाएगा आप लोगों को। बाकी ये कि कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कलेक्शन का कैसे लगा पटेल कैटल फार्म का। और जो है वो ये जो इनका फार्म हाउस टाइप जो बनाया है इन्होंने, और ये माशाल्लाह खेती बाड़ी एक तरीके से घर के लिए की है। बहरहाल वो सब चीज़ें दिखाएंगे, शौक़ दिखाएंगे फ़हीम भाई का, फयाज़ भाई का। बाकी जानवर कैसे तैयार किए इन लोगों ने वो भी जो है ना मुझे थोड़ा सा एक वो जो टच होता है ना साहिवाल वालों का, यानी जो साहिवाल वालों के पास माल होता है बड़ा और क्रॉस में और देसी में भी बड़ा, तो वो चीज़ जो है ना मुझे यहाँ पे टच लेकर आई। तो बहरहाल मैं सोचा आप लोगों के साथ जो है ना वो इनके इन्वायरमेंट के साथ साथ जो है ना वो आपको दिखाऊं। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। लोकेशन भी मैं आपको इनकी फार्म की गाइड इनके ज़रिए करवा दूंगा ताकि वो बेहतर बता सकें। वैसे तो जो मेरा जहाँ पे फार्म है गढ़ाब, उधर वाले ही इलाके में ये गढ़ाब है, लेकिन ये ज़्यादा आपको बेहतर बता सकेंगे। बहरहाल वीडियो शुरू करते हैं, उम्मीद है इंशाल्लाह वो पसंद आएंगे, जानवर भी और वीडियो भी। अच्छा जी, ये भाई माशाल्लाह से आप देख सकते हैं वहाँ पे जो है ये जहाँ मैं अभी चल रहा था वहाँ पर वो पार्क टाइप, और ये इनका कैटल जो है इस तरफ खड़ा हुआ है। ये भाई पटेल कैटल फार्म, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से। तो अभी चलते हैं, पहले मिलते हैं भाई फ़हीम भाई से। अस्सलाम वालेकुम फ़हीम भाई, कैसे हैं, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम, आप ठीक हैं भाई? अल्लाह का करम। जी फ़हीम भाई, आप सबसे पहले तो हमें ये बता दें कि हमारे पास जानवर कितना है और किस कैटेगरी का है? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, अभी इस साल के लिए तो हमने 16 जानवर अभी यहाँ पर खड़े हुए हैं जी। कुछ जानवर पंजाब खड़े हुए हैं, इंशाल्लाह ईद के बाद आ जाएंगे। सही है, तो ये 16 जानवर तैयार है कुर्बानी के लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा फ़हीम भाई, हमारी जगह जो सरसरी सा तो मैंने बता दिया गढ़ाब है, थोड़ा सा अगर गाइड कर सकें, यहाँ पे आप तो आते ही हैं तो आपको कैसे, जैसे यहाँ पर किस तरीके से कैसे ढूंढता हुआ बंदा आए। लोकेशन गूगल की थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी, लेकिन ये है कि अगर गाइड करेंगे या अगर आप कॉन्टेक्ट नंबर तो जाएगा ही, तो उसको आप गाइड तो आसानी से कर सकेंगे ना? बिल्कुल बिल्कुल, ये गढ़ाब की बड़ी मशहूर जगह है। अच्छा। साथ ही ये हमारी दीवार और अल सिराज फार्म की दीवार एक साथ है। अल सिराज तो माशाल्लाह फार्म मशहूर है। अल जन्नत भी हमारे साथ अच्छा। है। फिर ये अल शहीर मीट वन, ये जो ऑर्गेनिक फार्म है जो गोश्त की जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ से, ये सारी फैक्ट्रियाँ हमारे साथ ही है। ओहो, बिल्कुल, मतलब मेन कुजी वाटर पार्क से ही थोड़ा सा आगे आके और फिर इंशाल्लाह ये हमारा कुजी वाटर पार्क भी मशहूर है। सही, तो आ जाएं, चलते हैं भाई। ये तो लोकेशन के हवाले से हो गया, बाकी फिर भी अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन हो तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं फयाज़ भाई से, फ़हीम भाई से, तो ये होगा। बाकी देख सकते हैं माशाल्लाह से एक माहौल माशाल्लाह बड़ा साफ़ सुथरा सा रखा हुआ है, बहुत खूबसूरत सा बनाया है। ऐसा नहीं है कि जो अमूमन बाड़े होते हैं। तो यहाँ से भाई कलेक्शन शुरू हो रहा है और 4 शुरू में गुलाबी बछड़े जो है वो खड़े किए हुए, ये माशाल्लाह भाई ये बड़े बछड़े हैं, 2 गुलाबी में, ज़बरदस्त। अच्छा, आज जो है इनमें से मैं सेलेक्ट करता हूँ कौन कौन था। अच्छा फ़हीम भाई, इसको सबसे पहले आज सबसे पहला वाला सबसे पहले भी ये भी दिखाएंगे आज की वीडियो में। इसको फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे सही से, अभी तो मैंने दिखा दिया। बाकी इन 2 में से जो है वो ये वाला दिखाएंगे या वो वाला, आप क्या कहते हैं? कोई भी दिखा दे। अच्छा सही है, ये वाला चले दिखा देंगे आज की वीडियो में। और सरसरी से मैं अभी सारे दिखा रहा हूँ, लाइन से खड़े हुए। ये शुरुआत में गुलाबी में बड़े खड़े हुए, लेकिन उसके बाद लाइन से हैं। और ये एक अबलग माशाल्लाह, ये भी एक दरमियाना बछड़ा है। बाकी ये देखें भाई ब्यूटी जो है ना, एंड बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह, मोज़ा प्रिंट बहुत खूबसूरत भाई, सुभान अल्लाह, बड़ी शाइन है। इसको इंशाल्लाह खोलेंगे और आप लोगों को दिखाऊँगा गुलाइयाँ इसकी। बाकी ये माशाल्लाह से एक विलायती बछड़ा खड़ा हुआ है, ये भी अबलग प्रिंट में, ये भी बड़ा ज़बरदस्त माशाल्लाह से। ठीक है जी, अब जो है साइज़ भाई बढ़ता जाएगा। और ये भाई ब्राह्मण बछड़ा है, बहुत ज़बरदस्त, बेहतरीन, बहुत हाइट लेंथ, ज़बरदस्त। इसको भी रहने देते हैं, इंशाल्लाह फिर आगे चल के कुछ वीडियोस में दिखाएंगे। बाकी ये देखें भाई देसी बछड़ा साहिवाली, जो मैं आप लोगों को कह रहा था, साहिवाल वालों के पास जो होते हैं माशाल्लाह
थोड़ा सा इसको करिएगा हकल ताकि ये दिखे सही से। ये देखें भाई माशाल्लाह, फेस ब्यूटी चेक करें इसकी ज़बरदस्त। और लेंथ अब देखिए आप लोग, माशाल्लाह बेहतरीन। ये एक देसी बछड़ा भाई, बहुत गुलाइयों में, बहुत नाप झालर में, बेहतरीन। सलामी भी बेहतरीन है माशाल्लाह से। ये देखें छोटी मुंडी साइज़ के हिसाब से, और आंखें ही बड़ी प्यारी सी हैं इसकी। पीछे से ही मैं बैग दिखाऊं, बहुत भरा हुआ है। इसको भी दिखाएंगे खोल के, तफसीलन दिखाएंगे इसको, ताकि एक सावा कलर में बछड़ा ज़बरदस्त भाई, साइज़ बहुत बेहतरीन है। कदावर जानवर आना शुरू हो गए हैं और मज़ीद माशाल्लाह। इसको भी इंशाल्लाह बाद में दिखाएंगे। बाकी ये वही सहवाल वाले, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत साइज़ है यार माशाल्लाह, बेहतरीन ज़बरदस्त बेहतरीन, बहुत बड़े बड़े माशाल्लाह बछड़े। ये देखें भाई अबलग प्रिंट में, और ज़बरदस्त माशाल्लाह से फ़हीम भाई तैयार किया है माल आपने, और बहुत ज़बरदस्त मेहनत दिख रही है कि एक अच्छी कैटेगरी। ये तो माशाल्लाह बड़े बड़े साइज़ के बछड़े शुरू हो गए, और काफ़ी माशाल्लाह। चले इनको तफसीलन भी देखेंगे, इनकी डिटेल लेंगे, दांतों में क्या है। बाकी नस्ल तो आपके सामने ही है साहिवाल। ये विलायतियों में से एक, ओए होए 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 भाई माशाल्लाह, क्या बात है, ज़बरदस्त। पिछले साल एक कैटल फार्म, जमाल कैटल फार्म पे एक बछड़ा था, उसकी बिल्कुल इतनी ही भारी गर्दन थी, बहुत मशहूर बछड़ा हुआ था वो माशाल्लाह। ये उसी कैटेगरी के जो है ना, इसकी गर्दन जा रही है। बहुत छोटा मुंह, भारी गर्दन, बिल्कुल माशाल्लाह। आपने भी माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन जो है ना ये तैयार किया हुआ है, ज़बरदस्त बेहतरीन, बहुत जान में। और ये जो है एक और, अब जो सबसे बड़े दो बछड़े हैं यहाँ पे, एक ये है और एक ये वाला है, दोनों जो है वो क्रॉस में। मैंने आप लोगों से जिक्र किया जैसे साहिवाल वालों के बाद माल होता है ना, वैसे इसको सर्व करिएगा। तो आप लोगों ने कमेंट में बताना है। एक तो पूरे कलेक्शन आप लोगों को कैसा लगा, माशाल्लाह साइज़ देखें। इसको इंशाल्लाह आज खोलेंगे और इसको भी दिखाएंगे। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह मैं 6 जानवर के दिखा रहा हूँ तफसीलन। बाकी इंशाल्लाह वक्फे वक्फे से आते रहेगी। इसकी हाइट देखें, ये देखिएगा सर पे जो है ना वो कमर है, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत हाइट लेंथ है माशाल्लाह से, ज़बरदस्त। काफ़ी पीछे खड़ा हूँ मैं और फिर जाके उसका पूरा आ रहा है। तो ये सारे जानवर मैंने आप लोगों को दिखाए। बाकी ये तो बकरियों का बकरों का शौक़ माशाल्लाह। अच्छा जी दोस्तों, माशाल्लाह से भाई पहला गुलाबी बछड़ा जो है वो आ गया है। अच्छा जो दूसरा वाला था ना, जो सबसे पहले खड़ा हुआ था, वो इससे बहुत बड़ा है माशाल्लाह, वो बाद में आएगा। मैंने बोला पहले छोटे से शुरुआत कर लेते हैं। हालांकि ये भी माशाल्लाह इनके कलेक्शन में छोटा है, वैसे माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त, माशाल्लाह काफ़ी बड़ा है। और आप सामने देख सकते हैं ब्यूटी इसकी, और बेहतरीन माशाल्लाह। जी फ़हीम भाई, क्या डिटेल है इसकी, नस्ल में क्या है ये पंजाब की नस्ल का बछड़ा है भाई। और बाकी क्या नाम है, गुलाबी है और कजला प्रिंट के अंदर है माशाल्लाह। माशाल्लाह ब्यूटी तो इसकी दिख ही रही है, और फेस ब्यूटी बड़ी ज़बरदस्त कमाल है माशाल्लाह से। और झालर भी माशाल्लाह बेहतरीन है, ये देख सकते हैं भाई। और जो है वो भाई दांतों में क्या होगा, ये दांतों में ये भी 4 हुआ है। सही 4 हुआ है भाई, तो दांतों में भी 4 हुआ है। ब्यूटी आप देख सकते हैं आप इसकी माशाल्लाह हर जगह से, काफ़ी अच्छा मतलब उठान वाला बछड़ा है। और बेहतरीन चाल वगैरह भी देख सकते हैं आप माशाल्लाह, बेहतरीन। मुझे सबसे ज़्यादा मतलब सलामी और इसका फेस है ना वो बड़ा ज़बरदस्त इसका लगा, बहुत बेहतरीन उठान में बछड़ा है और ज़बरदस्त। और ये जैसे है जो बछड़े जो नॉर्मली जो होते हैं ना साइज़, उसमें तो माशाल्लाह भरपूर यही है। और इसके अलावा जो आएंगे ना वो बड़े ही आएंगे माशाल्लाह। तो मैंने बोला शुरुआत जो है ना ज़रा इससे कर लेते हैं, फिर देखते हैं क्या आता है। बाकी आपको मैंने इसकी हर जगह से, इसके हर एंगल से इसके शॉट दिखाएं आपके सामने माशाल्लाह। चीज़ समझ आए तो आप लोग फ़हीम भाई, फयाज़ भाई से रब्ता कर लीजिएगा। अच्छा दोस्तों, जब तक दूसरा बछड़ा जो है वहाँ पे बस रेडी हो रहा है, तब तक मैंने आपसे शुरू में जिक्र किया है कि यहाँ पे माशाल्लाह से इन्होंने खेती भी की हुई है। ये देख सकते हैं जी फ़हीम भाई, क्या क्या उगाया हुआ है माशाल्लाह से आपने यहाँ पे। पर भाई माशाल्लाह ये हमने तकरीबन 30 से ज़्यादा किस्म के फलों के दरख्त लगाए हैं, माशाल्लाह जिसके अंदर आड़ू है, ज़बरदस्त, मौसम्बी है, कीनू है, सही, आलू बुखारा है। अच्छा हाँ, तकरीबन हर किस्म के चीकू है। ये क्या चीज़ है? बाकी यहाँ पर ये हमने घर की ये सब्जी, ये चकुंदर लगा हुआ है, ये भिंडी लगी हुई है, भिंडी भी लगी है, बैंगन लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे ज़बरदस्त तरबूज लगा हुआ है, आगे ककड़ी लगी हुई है। अच्छा ये जो पौधे हैं, ये जो अभी लगे हुए हैं, ये भी माशाल्लाह किसी न किसी चीज़ के ये काली मिर्च का पौधा है। अच्छा ज़बरदस्त, ये अनार का है माशाल्लाह। चीकू पे माशाल्लाह चीकू भी लगा हुआ है। ये शहतूत का दरख्त है, ज़बरदस्त। ये बाकी यहाँ पर तरबूज लगा हुआ है। अच्छा माशाल्लाह, तरबूज, गोलार्ची, ज़बरदस्त, ककड़ी लगी हुई है।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त। जी बाकी तो ये देखे भाई, बाकी माशाल्लाह तो पूरे राउंड सराउंड में जो घूम रहा है इसमें सब में कुछ ना कुछ लगा हुआ है। सामने देखें, सामने टमाटर आपको नजर आएगा, मिर्च अच्छा। नजर आएगी, ग्रीन टी नजर आएगी। चले बस अभी ज़्यादा तफसीलन बाद में देखेंगे इंशाल्लाह। बाकी जो है ना वो बछड़ा आ गया है, मैं उसको खड़ा करता हूँ और कंटिन्यू करते हैं। अच्छा माशाल्लाह से भाई वही बछड़ा मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरती में ये ज़बरदस्त इनके पास लगा भाई, प्रिंट में मतलब बहुत माशाल्लाह प्यारा सा है। जी फ़हीम भाई दांतों में क्या है ये 2 दांत है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन बनाओ, आप देख सकते हैं भाई देसी बछड़ा है और ज़बरदस्त जो है ना भरा हुआ हर जगह से, इसमें तो मतलब ये तो हर जगह से ही माशाल्लाह से भरा हुआ है। और दांतों में भी बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह 2 दांत, दो में आप देखें कि बिल्कुल जो है ना ज़मीन तक जा रही है और बिल्कुल ज़बरदस्त करके जो है ना, और शाइन देखें माशाल्लाह पूरे जिस्म पे बेहतरीन। और जो सबसे मेन ब्यूटी है ना मतलब माथे पे जो इसका वाइट प्रिंट और टप्पा और जो है ना मोज़े और पूरे जिस्म पे पूरा जेट ब्लैक शाइन वाला जो है ना जेट ब्लैक है इस पर, बहुत खूबसूरत बहुत ब्यूटी है। मुंह भी बहुत प्यारा है माशाल्लाह से, बहुत ही हसीन भाई बेहतरीन माशाल्लाह। हर एंगल से देखें, जहाँ से देखें वहाँ से भरा हुआ है बिल्कुल जो है ना ज़बरदस्त। साइज़ में जो है वो बिचौलों में है लेकिन बहुत भरपूर भरा हुआ बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो आप लोगों को कैसा लगा? मुझे अभी तक जो है ना वो सबसे ज़बरदस्त ये लगा है। बाकी भी बछड़े अपनी जगह मतलब है लेकिन ब्यूटी में ना ये एक अलग ही चीज़ है माशाल्लाह, इसकी शाइन कमाल है बेहतरीन। हाथ पैरों में माशाल्लाह ज़बरदस्त जोड़ों का है और दांतों में अभी 2 है। मैं तो समझता हूँ और मज़ीद भी अगर इसको कोई लेके जाना चाहे वो भी जो है ना फिर गोलाइयों में बहुत हो जाएगा ये माशाल्लाह से, ज़बरदस्त हो गया भाई बेहतरीन। तो आप लोग बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा ये। अच्छा जी दोस्तों माशाल्लाह से, अच्छा गुलाबी बछड़ा अभी आएगा जो बड़ा वाला गुलाबी है वो इंशाल्लाह इसका नेक्स्ट मंगवाएंगे। बाकी ये बछड़ा देखें यार क्या माशाल्लाह इसकी हाइट लेंथ है, ये वहाँ पे बंधा हुआ था पता भी नहीं चल रहा था कि ये इतना माशाल्लाह हाइट लेंथ वाला जानवर है। और क्या बात है यार बेहतरीन, बहुत पसंद आया क्योंकि आप लोगों को पता है मुझे हाइट लेंथ वाले जानवर हम लोगों को पसंद होते हैं। तो बहुत बहुत ज़बरदस्त इसकी जो है ना हाइट है यार, बहुत उठान ज़बरदस्त है। फ़हीम भाई क्या ज़बरदस्त माशाल्लाह चीज़ आपने रखी हुई है यार, छुपी हुई थी मतलब दिख नहीं रही थी वहाँ पे और ये आया है तो चीज़ दिख रही है माशाल्लाह, क्या कहना है। जी फ़हीम भाई कोई बात बताना चाहिए कि क्या ख़ास बात है इसको जो आपने ना अपने फार्म पे रखा है? इसको मानी भाई हमने जो है ना बड़ी मेहनत करके लिया है। कराची के अंदर 2 बछड़े हमने देखे थे, वो बड़े मशहूर हुए थे कराची के अंदर, तो उसको देख के हमने लिया था। और ये इसकी माशाल्लाह जो ग्रोथ है और जिस तरीके से ये बन रहा है माशाल्लाह, अल्लाह करेगा इंशाल्लाह ये उनसे भी ऊपर ही, अगर कोई शौक करने वाला ले उससे ऊपर जाएगा इंशाल्लाह। तो शौक वाला है जो बड़े जानवर को पालने वाला है जो शौकीन है भाई वो इसको देख ले भाई, बहुत स्ट्रेंथ वाला बछड़ा है। मेरे सामने मैं खड़ा हूँ कि यानी हर चीज़ में अभी भरपूर है कि इस पर अब जो मेहनत हो बस उस पर, और ये बस जैसा चाहो वैसा इसको बनाओ तो वो चीज़ माशाल्लाह है। फ्रेम स्ट्रक्चर हाइट लेंथ जो है ना बहुत कमाल है भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। पटेल कैटल फार्म का जो है ना ये बड़े बछड़ों में कमाल भाई ज़बरदस्त। साहिवाल आई थिंक ब्रीड में अगर बिल्कुल बिल्कुल तो वही जो माशाल्लाह प्योर साहिवाल माशाल्लाह इसकी ब्रीड है और बहुत बेहतरीन माशाल्लाह यार ज़बरदस्त। और वो जाहिर है आगे पलेगा उसके बाद प्रिंट वगैरह और खिलता हुआ कलर, और अभी तो माशाल्लाह शाइन तो बहुत ज़बरदस्त आ गई है। लेकिन अगर उसको उस मज़ीद उसको पालें खस्सी कराएंगे उसके बाद जब पाल के उसको तैयार करने वाली बात आएगी तो वो तो भाई माशाल्लाह क्या ही कहने। यानी इसकी एक इसकी वो है कि इसको नेक्स्ट ईयर और उसके भी नेक्स्ट ईयर में भी रखना चाहे तो फिर एक चीज़ बनेगा माशाल्लाह। बिल्कुल ये बड़ा स्ट्रक्चर के अंदर है माशाल्लाह। फार्मर्स हजरात जैसे इस पे नज़र कर लें और जो है ना अगर वो चाहें तो उसको अच्छे तरीके से फिर तैयार करें तो ठीक है जी। और सारी जगह से मैंने आपको दिखाया इसकी हर चीज़, तो उम्मीद है आप लोगों को यही पसंद आया होगा। अब जो है गुलाबी बछड़ा मंगवाते हैं बड़ा वाला। अच्छा जी माशाल्लाह से भाई फाइनली जो है वो गुलाबी बछड़ा जो भारी वाला माशाल्लाह वो आ गया है। और ये आप लोगों को कैसा लगेगा बताइएगा ज़रूर। माशाल्लाह बहुत भरपूर माशाल्लाह बना हुआ बछड़ा है, बेहतरीन सलामी बेहतरीन बनावट। जी फ़हीम भाई क्या डिटेल है इसकी? ये गुलाबी बछड़ा है जी जी देसी चोलिस्तानी के अंदर माशाल्लाह। और हमने तो इस पे बड़ी मेहनत की है और माशाल्लाह मेहनत हमारी दिख भी रही है। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह से भरपूर बनाव में माशाल्लाह बछड़ा है, आगे पीछे हर जगह से काफ़ी वज़नी ज़बरदस्त सलामी झालर माशाल्लाह बड़ी प्यारी है। सामने से जो है वो बेहतरीन लुक है, फेस बहुत प्यारा है, सावा प्रिंट भी इसके इसमें जो आ रहा है ना वाइट और सावे उसमें कलर में बहुत जो है ना ज़बरदस्त खूबसूरती में मतलब वो
इन्हेंस कर रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह से ना। इसका फेस पे जो प्रिंट बहुत प्यारा लग रहा है माशाल्लाह, बेहतरीन। हाथ पैरों में माशाल्लाह ज़बरदस्त है, बहुत प्यारा, मतलब फुल पैकेज है, गुलाबी पैकेज, भारी भी, नस्ली भी, हाइट लेंथ भी। मतलब ना गुलाबियों में अमूमन जैसे वो बनावट इतनी नहीं होती, मगर ये माशाल्लाह ज़बरदस्त बनाव में भी है, भारी भी माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है, बेहतरीन माशाल्लाह। ठीक हो गया। और ये जो है और पटेल कैटल फार्म का गुलाबी कलेक्शन में से भारी, सबसे भारी है आई थिंक ये हमारे पास जो दूसरा वाला है। नहीं, ये भी भारी है, दूसरा भी उसके साथ 19-20 वाला मामला। है। हाँ। सही सही सही, वो रेड आइज वो तो एल्बिनो है। हाँ। सही है, बेहतरीन माशाल्लाह। रेड आइज जो होते हैं वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट कवर करेंगे, आप लोग भी बताइएगा कि इनका कलेक्शन कैसा है। ठीक है जी, इसके आपने हर चाल वगैरह हर जगह से देख लिया आगे पीछे माशाल्लाह, तो आप लोग बताइएगा ये कैसा लगा। नेक्स्ट देखते हैं अब क्या आता है। चले माशाल्लाह से अब देसी बछड़ा जो फुल गुलाइयों में वाला था वो माशाल्लाह भाई आ गया है। और फ़हीम भाई से पूछ लेते हैं नस्ल में क्या है भाई। ये भाई चोलिस्तानी बछड़ा है माशाल्लाह, ज़बरदस्त, और खस्सी जानवर है, छोटा मुंह है, नाव झालर में भी माशाल्लाह भरपूर नाव है। झालर तो भाई इसका जवाब नहीं भाई माशाल्लाह, नाव झालर में बहुत भरपूर है। और काफ़ी हैवी ड्यूटी बछड़ा है माशाल्लाह से, मतलब देसी बछड़ा जो फुल गोल मटोल हर जगह से ना, बिल्कुल माशाल्लाह। पीछे से ही माशाल्लाह इसके जो है ना वो हर एंगल से, मतलब पीछे से तो बहुत ही भरा हुआ है, सीना ही माशाल्लाह बहुत भारी है इसका, ज़बरदस्त। हाइट भी माशाल्लाह बिल्कुल अच्छा है। और वो इतना गोलाइयों में असल में इतना झोल उसका इतना ज़बरदस्त है कि वो इतना अंदाज़ा नहीं हो रहा कि वो कितना माशाल्लाह हाइट में, लेकिन हाइट भी माशाल्लाह एक अच्छी हाइट में है। जो देसी बछड़े होते हैं अमूमन उसमें ही ज़बरदस्त बेहतरीन माशाल्लाह से ना। मुंडी भी बहुत छोटी सी है इसकी, कि जो उसका जितना बड़ा वजूद है ना उस हिसाब से ही माशाल्लाह मुंडी छोटी है, बेहतरीन। झालर मैंने आपको बताई, नाव झालर में बहुत बहुत बेहतरीन है माशाल्लाह से। फ्रंट से जब चलता हुआ आ रहा है तो माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा है माशाल्लाह, बेहतरीन बनाव में। और एनर्जी मेरी थोड़ी लो हो गई है अब, क्योंकि रोज़ा जो है ना वो जो है ना था है मतलब, और उसमें जो है ना काफ़ी रनिंग शॉट वगैरह लेने के चक्कर में। बहरहाल चले जी, ये हो गया। अब लास्ट की जो है ना वो पेयर एक साथ आ रहा है विलायतियों का, बहुत बड़े माशाल्लाह, तो वो दोनों एक साथ लेकर आते हैं और वो आप लोगों को दिखाते हैं। अच्छा जी, फाइनली थंबनेल पे यकीनन आपने ये बछड़े देखे थे, और भाई पटेल कैटल फार्म के ये बहुत बड़े बछड़े हैं भाई माशाल्लाह से, बेहतरीन कमाल कर दिया है। वहाँ खूंटों पे बंधे हुए थे, नहीं इनकी हाइट वाइट पता चल रही थी माशाल्लाह भाई, बहुत लंबान में भाई ज़बरदस्त। फ़हीम भाई आपने माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त चीज़ जो है ना जमा करके रखी हैं। और मैं ये देख रहा हूँ मिक्स था, यानी खूबसूरती में भी आपने एक डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें रखी, गुलाबी में भी, अबलक में भी, और माशाल्लाह फिर नस्लों में भी आपने रखी हुई वैरायटी, ब्राह्मण भी रखे हुए, और विलायती में भी है, देसी भी है, साहिवाल, ज़बरदस्त भाई माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। तो मुझे उम्मीद है ये वाले भी आप लोगों को पसंद आएंगे, ये भी देखिए आप जी। इनकी क्या डिटेल, मतलब ये अगर इनका वैसे अगर वजूद में अगर लाइव वेट में अगर अंदाज़ा किया जाए, फ़हीम भाई आप क्या मन का कितने मन लाइव वेट में कहते हैं? लाइव वेट में ये माशाल्लाह दोनों 25 मन से ऊपर है। बिल्कुल होंगे भाई माशाल्लाह, बहुत वजूद है इनके ज़बरदस्त करके जो है ना, लंबान उठान बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह। और काले वाला तो मैं काले वाला भी रिसेंटली आप बता रहे थे 6 दांतों में भी हुआ है, और माशाल्लाह ये तो फिर कहाँ जाएगा, अगर इसको और मज़ीद पाल लिया जाए तो ये तो भाई माशाल्लाह एंड कर देगा, अगर अगले सालों तक भी अगर पाले तो। फार्मर्स हज़रात के लिए जो और मज़ीद पालते हैं उनके लिए भी बड़े ज़बरदस्त दोनों ये बछड़े हैं मौजूद पटेल कैटल फार्म पे। तो इनको जो है मैं दिखाता हूँ आप लोगों को सही से, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन भाई, ज़बरदस्त भाई। ये विलायतियों में तो यही चीज़ मेन होती है, हाइट और लेंथ। इनकी गर्दनें माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त भारी हैं, प्रिंट भी माशाल्लाह बहुत प्यारा। और एक काले वाले का जो ब्लैक कलर है ना, बिल्कुल जेट ब्लैक, फिर ऊपर से इसकी शाइन माशाल्लाह बेहतरीन बेहतरीन माशाल्लाह, बिल्कुल माशाल्लाह खूबसूरत। मैंने एक बात नोट की आपके सारे जानवरों में कि शाइन तो है ही है, बालों में भी माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त, क्योंकि धुमों पे जो बाल है ना वो बड़े खूबसूरत। और इस वाले ब्लैक वाले का तो प्रिंट ही माशाल्लाह कमाल है, बेहतरीन भाई माशाल्लाह। दोनों जो है ना वो हाइट में तो 19-20 ही है मेरे ख्याल में, और वेट वगैरह भी माशाल्लाह दोनों का 19-20 माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन हो गया। फ़हीम भाई आप सामने आ जाए ज़रा, इन्हीं के आगे आप कुछ पैगाम भी कहना चाह रहे थे। जी मानी भाई, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पहला साल है कि जो हम कमर्शियल कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी सालों से जानवर तो हम पाल ही रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन
ये जितने भी जानवर है इंशाल्लाह हमारे पास अच्छे जानवर है और मुनासिब कीमत पे इंशाल्लाह हम जो कुर्बानी लवर है उनको भी देंगे, और इंशाल्लाह जो फार्मर हज़रात भी हमसे लेंगे पूरा साल उनको हम जानवर देते रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छी कीमत पर अच्छे जानवर इंशाल्लाह उनको देंगे, कुर्बानी को आसान करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अच्छी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया पटेल कैटल फार्म जो है ना विज़िट कराने के लिए और अपना शौक़ हमें भी दिखाने के लिए। माशाल्लाह मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी जो आपने यहाँ पे जो ग्रीनरी की हुई है ना, ये बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह किया कि आपने इसको जो है ना मद्देनज़र रखते हुए एक एनवायरनमेंट अच्छा बनाया ताकि कोई फैमिली के साथ आए तो वो एंजॉय करके जाए। यहाँ पर फैमिली भी माशाल्लाह रात में तकरीबन यहाँ पर होती है, रात 3 बजे 4 बजे। अभी तो रमज़ान है तो सहरी भी हम लोग यहीं करते हैं माशाल्लाह। ज़बरदस्त, बेहतरीन। चले जी, आप लोग भी विज़िट कीजिएगा और पटेल कैटल फार्म बताइएगा, कमेंट में बताइएगा आप लोगों को कैसे जानवर लगे इन लोगों के। ठीक है जी, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।